दोस्तों, यह लड़का पेप्सी के ड्राम में छेद कर देता है। फिर इसका चचेरा भाई पीछे से आके पेप्सी भरने लगता है। तभी यह लड़का अंदर जाकर दुकानदार का ध्यान भटकाने लगता है। फिर यह लड़का हाथ से इशारे करके जाने को कहता है। इसका भाई ड्रामा पर टिप मारकर पेप्स लेकर भाग जाता है। उसके बाद यह लड़का दुकानदार से लॉलीपॉप लेकर चला जाता है। तब दुकानदार वाला कहता है, अजीब इंसान है, इतनी सामान दिखाई फिर भी लॉलीपॉप लेकर गया। और लड़का पेप्सी को लेकर घर आ जाता है। भी इसका भाई भी आ जाता है और कहता है, अरे पागल, आधी बाल्टी क्यों चुराई? मैंने तुझे बोला था पूरी बाल्टी चुरानी है। फिर इसका छोटा भाई कहता है, दुकानदार वाले को शक हो गया था, अब ऐसा करते हैं, पेप्सी के बोतल में भरकर बाजार मैं बेच देंगे। फिर इसका भाई कहता है, मुझे बहुत तेज प्यास लगी है, मैं थोड़ी सी पेप्सी पी लूं? तो ये लड़का हाँ बोल देता है। उसके बाद ये लड़का पेप्सी को पीकर बेहोश हो जाता है, बल्कि ये पेप्सी 5 साल से एक्सपायरिंग थी।